अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू टेक्निकल सरदार। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे टेक्निकल सरदार यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको मिल सके। दोस्तों, आज मैं आपके लिए बताने वाला हूँ आपको एक एप्लीकेशन के बारे में जो आपको, अगर आप कॉमेडियन हैं, कॉमेडी का आप ट्रिक यूज़ कर रहे हैं, उसके साउंड कैसे बनाते हैं, तो मैं इस वीडियो में आपको साउंड खुद बनाने का तरीका बताने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, तो साउंड कैसे बनाते हैं, ये एक एप्लीकेशन मेरे पास है। जी हाँ दोस्तों, इसकी काफ़ी डाउनलोड्स भी हैं, तो मैं आपको ये चेक करवा देता हूँ। इस एप्लीकेशन को आपका ज़्यादा टाइम ख़राब नहीं करता। तो अभी देखिए, ये मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल है। ये देखिए, मैं आपको इसका साउंड इफ़ेक्ट भी सुनवा देता हूँ। इसके वजह से फीचर लॉक्ड भी हैं इस पर, वो भी आप खोल सकते हैं। इसके लिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये अभी लॉक है, अनलॉक नहीं हो रहा। देखिए, ये सिस्टम इसका तबलों का लॉक है, साउंड बनाने का ये एक फंक्शन लॉक है, और दूसरा ये पियानो, ये भी लॉक है। तो सिर्फ इसमें एक फंक्शन अभी मिला है। इसमें भी आप देख सकते हैं, ये इधर ये लॉक हैं। सॉन्ग बनाने वाले बहुत अच्छे अच्छे इफ़ेक्ट लॉक्ड हैं, सिर्फ ये वन खुला हुआ है। आपको मैं अभी साउंड भी चेक करवा देता हूँ। देखिए, अभी इसमें एक रिकॉर्डिंग का बटन भी दिया गया है। अगर आप रिकॉर्ड करना चाहें तो इधर से आप रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। तो अभी देखिए मैं कैसे चला रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, मैं इसे रिकॉर्डिंग अनलॉक कर देता हूँ। इसे रिकॉर्डिंग हो रही थी। जी हाँ दोस्तों, तो थोड़ा मैं वॉल्यूम भी अपना बढ़ा लेता हूँ आपको चेक करवाने के लिए। ये देखिए, ये देखिए आपको कैसे साउंड बन रहे हैं। देखिए, जी हाँ दोस्तों, ये काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है, आप चेक कर सकते हैं इसके साउंड। अगर आप कॉमेडियन हैं, इसमें साउंड बनाना चाहते हैं तो साउंड बना सकते हैं। और मैं आपको ये भी बता दूं, ये जो इधर लॉक हैं, अगर आप चाहेंगे तो मैं इनके लिए भी वीडियो अलग से बनाऊंगा, इसे कैसे अनलॉक करते हैं। तो मुझे कमेंट करके बताइएगा ताकि मैं आपको ये बता सकूं कि किस तरह इन्हें अनलॉक करते हैं। जी हाँ दोस्तों, इनका पेट लॉक कैसे खोलें। तो ये ट्रिक थी मेरे पास। मैंने कहा कोई दोस्त यूट्यूब पर नया आता है तो उसके लिए भी बता दूं। जी हाँ दोस्तों, ये मेरे पास ट्रिक थी, मैंने आपको बता दी है। तो इसका लिंक एप्लीकेशन का मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो जिस भाई ने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब करें। अगर आप चाहते हैं इसके जो लॉक हैं, साउंड इफ़ेक्ट, इनके बारे में मैं वीडियो बनाऊं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं, तो मैं इसके लिए वीडियो बनाऊंगा। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।